इन तीनों संख्याओं का लघुत्तम समापवर्त ज्ञात करना है। इनको साधारण भिन्न में बदलेंगे तो ये 36/100 हो जाएगा। 4 से काटेंगे 9/25। और ये 1.2 को 12/10 लिख के 2 से काटेंगे 6/5। और 4.8 को 48/10 लिख के 2 से काटेंगे 24/5। इनका लघुत्तम मीन्स 9/25, 6/5, 24/5 का लघुत्तम ज्ञात करना है, जिसमें 9, 6, 24 का लघुत्तम ज्ञात करेंगे और 25, 5, 5 का महत्तम ज्ञात करते हैं। इस तरह इनका लघुत्तम हो गया 72 और इनका महत्तम 5, जिससे उत्तर आ गया 14.4।